बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ सभी ऑडियंस खैर वाफियत से होंगे। आज की नई मुफीद टिप के साथ हाज़िर हूँ। आज की इस मुफीद टिप में मैं आपको काली खांसी दूर करने का नुस्खा बताऊँगा। ये नुस्खा बहुत ही मुफीद है। इससे काली खांसी बिल्कुल ख़त्म हो जाती है, चाहे वो कितनी भी पुरानी क्यों ना हो। ये खांसी बहुत ही ख़तरनाक है। जिस मरीज़ को इसका दौरा पड़ता है तो उसकी हालत गैर हो जाती है। आम जो मेडिसिन होती हैं, जो नॉर्मल हम सिरप वगैरह यूज़ करते हैं खांसी के लिए, वो इस पे बिल्कुल भी असर नहीं करते। तो इसके लिए जो मैं आपको आज टिप बता रहा हूँ, ये बहुत ही मुफीद है, आज़मूदा नुस्खा है। अगर किसी भी मरीज़ को, आपके जानने वाले को, किसी को काली खांसी हो जाती है तो आप उनके साथ ये ज़रूर शेयर कीजिएगा। नुस्खा बहुत ही आसान है, इसको आप घर में तैयार कर सकते हैं। इसको रूटीन के साथ आपने यूज़ करना है उतने दिन जितने दिन तक आपकी खांसी रुक नहीं जाती। तो इंशाल्लाह चंद दिन में ही आपकी खांसी, काली खांसी जो है वो ख़त्म हो जाएगी और इंशाल्लाह अल्लाह ताला आपको सेहत देगा। तो नुस्खा नोट फरमा लें। रात को आपने 5 बादाम की गिरियाँ लेनी है और पानी में भिगो देनी है। 5 बादाम की गिरियाँ पानी में भिगो दें। सुबह उठ के उनको छील लें। उसमें हस्बे ज़ायका मिश्री ऐड कर लें और एक लहसुन की कली लें, उसे भी छील के उसमें ऐड कर लें। तीनों चीज़ों को आप पीस लें और पीस के ये जितनी मिकदार बन जाए, निहार मरीज़ को खिला दें। 5 बादाम की गिरियाँ रात को भिगोनी है, सुबह उनको छील लेना है, उनके छिलके उतार लेने हैं। उसमें एक लहसुन की कली छील के डाल लेनी है और हस्बे ज़ायका मिश्री डाल लेनी है। कोज़ा मिश्री हस्बे ज़ायका डाल लेनी है, उसको अच्छे से पीस लेना है और जो अमेज़ा तैयार हो जाए वो मरीज़ को नहार खिला देना है। तो इंशाल्लाह 1-2 दिन के इस्तेमाल से ही आपकी खांसी कंट्रोल में आना शुरू हो जाएगी और चंद दिन के मुसलसल इस्तेमाल से इंशाल्लाह ये जड़ से ख़त्म हो जाएगी। ये बहुत ही आज़मूदा नुस्खा है, बड़ा ही बेहतरीन नुस्खा है, आसानी से तैयार हो सकता है, इस्तेमाल भी बहुत ही आसान है। जिस किसी को भी काली खांसी है, आपके जानने वाले को किसी को काली खांसी है, तो ये उनके साथ ज़रूर शेयर करें। आपकी वजह से किसी का भला हो जाएगा, किसी को आराम मिलेगा, बीमारी ख़त्म हो जाएगी। तो ये सदका जारिया है, इसे ज़रूर शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ, अपने अज़ीज़ व अक़ारिब के साथ। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक ज़रूर करें। कुछ क्वेश्चन, कुछ सजेशन है, कमेंट ज़रूर करें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आपको हमारी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। तो इंशाल्लाह इसी तरह की मज़ीद मुफीद टिप के साथ नेक्स्ट वीडियो में हाज़िर होते हैं। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।